राधे राधे गाइस। तो आज होता है नए साल का पहला दिन, जो कि हम घर से बाहर निकल जाते हैं अपने गैराज के लिए, परंतु गैराज तो बंद होता है। रास्ते में मिलती है मेरी भतीजी, जो कि इसके हाथ में पेन होता है। तो हम इनसे पूछते हैं ये क्या होता है, तो इसका ये रिएक्शन होता है। ये नहीं चलता है। क्या चीज? ये पेन नहीं चलता है, खराब हो गया। अच्छा। हाँ। उससे बात करने के बाद सीधे चलते हैं गैराज पे। गैराज पे जाकर बैठते हैं, तो मैं इन दोनों को ही फोन कर बुला लेता हूँ। तो ये अपनी गर्लफ्रेंड से बात कर रहे होते हैं। देखिए वो बैठा है इतना दूर, तो ये इन लोगों को ही बुलाने का कुछ फायदा नहीं होता है, जो कि हमें गर्लफ्रेंड नहीं होती। तो भैया हम भी कुछ नहीं करते, हम बैठे बैठे इन लोग का मुंह देखते हैं, और इसी के साथ हम तीनों अपने नए साल का पहला दिन बर्बाद कर देते हैं।